यूसक लेक्चर सीरीज में मैं अनुराधा ध्यानी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज का हमारा लेक्चर बीएससी सेकंड सेमेस्टर मैथमेटिक्स विषय पर आधारित है। आज हमारे बीच डॉक्टर अनीता तोमर हैं, जो गवर्नमेंट पीजी कॉलेज डाकपत्थर में एचओडी मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट है। मैडम, मैं आपका स्वागत करती हूँ। आज का जो हमारा लेक्चर है उसका विषय है फर्स्ट ऑर्डर एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशंस, इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स, रूल्स टू फाइंड एन इंटीग्रेटिंग फैक्टर। मैडम, आप इस विषय पर हमें धन्यवाद। डॉक्टर अनुराधा ध्यानी, आज का हमारा टॉपिक है फर्स्ट ऑर्डर एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशंस एंड इंटीग्रेटिंग फैक्टर्स, रूल्स टू फाइंड एन इंटीग्रेटिंग फैक्टर। सबसे पहले मैं बताना चाहूंगी व्हाट इज डिफरेंशियल इक्वेशन। अ डिफरेंशियल इक्वेशन इज एन इक्वेशन that relates the values of function to the values of its derivative. So we can say a differential equation is an equation which contains derivatives, either ordinary derivatives or partial derivatives. For instance, dy upon dx is equal to cy, where y is unknown and x is the independent variable. An ordinary differential equation is a differential equation for a function of a single variable and some of its derivatives. They arise most commonly in the study of dynamical system and electrical networks. A partial differential equation is a differential equation for a function of several variables and some of its derivatives. An ordinary differential equation contains ordinary derivatives and partial differential equation contain partial derivatives. The order of a differential equation is the order of highest derivative that appears in the equation. In the above example, order of differential equation is 1. An example of second order differential equation is d square y upon dx square plus 7 dy upon dx plus 8y equal to 0. Many physical laws are most commonly and naturally formulated as differential equations. For this reason, differential equations have been studied by greatest mathematicians and mathematical physicists since the time of Newton. Probably everybody knows Newton's second law of motion. If an object of mass m is moving with an acceleration a and being acted on with force f, then by Newton's second law, f equal to ma or f is equal to m d square y upon dt square, or we can write d square y upon dt square equal to f upon m, where y is the position function of the object at any time t. We should also remember at this point that the force f may also be function of time, velocity and or oblique position. Differential equations play a prominent role in physics, chemistry, biology and other natural area science, as well as areas such as engineering and economics. Exact differential equation. A differential equation is said to be exact if it can be obtained from a primitive directly by differentiation without involving any subsequent process of multiplication, elimination, etc. Thus, a differential equation of the form m dx plus n dy equal to 0, where m and n are some functions of x and y, is exact if it can be obtained directly by differentiating an equation of the form u equal to c, where u is some function of x and y, and c is an arbitrary constant. The necessary and sufficient condition for the ordinary differential equation m dx plus n dy equal to 0 to be exact is that partial derivative of m with respect to y is equal to partial derivative of n with respect to x. So there are some rules to how to solve exact differential equation. So first of all, we solve the differential equation m dx plus n dy equal to 0. First, ascertain using the condition del m upon del y equal to del n upon del x whether the equation is exact or not. If the equation is exact, then integrate m with respect to x, treating y as constant. Integrate y only those terms of n which do not contain x. Equate the sum of these two integrals found in 1 and 2 to an arbitrary constant to get the required solution. Thus, if the differential equation m dx plus n dy equal to 0 is exact, its solution is integral of m over dx,
treating y as constant plus integral of n dy, take only those values of n which do not contain x, and this is equal to c. Now there is one example, how to solve the equation x square minus ay dx minus ay square dy equal to 0. In this example, m is equal to x square minus ay and n is equal to minus ax minus y square. If we differentiate partially with respect to y, then we get del m upon del y equal to minus a, and if we differentiate n with respect to x, then we get del n upon del x equal to minus a. So we see that del m upon del y is equal to del n upon del x, hence the given equation is exact. Now integral of m with respect to dx regarding y as constant is equal to integral of x square minus ay dx. Here we have taken y to be constant, so its integration will be 1 upon 3 x cube minus ay x, and integral of n dy, taking in n only those terms which do not contain x, and this will be equal to y square dy equal to 1 upon 3 y cube. Therefore the required solution is sum of these two, which is equal to 1 upon 3 x cube minus ay x plus 1 upon 3 y cube equal to c. Or we can say, if we multiply this equation by 3, x cube plus y cube minus 3axy equal to 3c. So one more example, if we solve the equation x dx plus y dy plus x dy minus y dx upon x square plus y square equal to 0, we can write this equation as, by rearranging the terms, x minus y upon x square plus y square dx plus y plus x square, x upon x square plus y square dy equal to 0. Here m is equal to x minus y upon x square plus y square, and n is equal to y plus x square plus y square. So we can, if we differentiate m with respect to y, then del m upon del y is equal to derivative of x is 0 with respect to y, and minus derivative of y upon x square upon y square, we apply u upon v formula. So x square plus y square whole square, then derivative of y with respect to y is 1, then x square plus y square minus y, derivative of x square plus y square with respect to y is 2y. So on simplifying, we get y square minus x square upon x square plus y square whole square. And if we differentiate n with respect to x, we get derivative of y is 0, then we apply u upon v formula for x upon x square plus y square, and we get 1 into x square plus y square minus x into 2x upon x square plus y square whole square. On simplification, we get y square minus x square upon x square plus y square whole square. So if del up upon del y is equal to del n upon del x, and the equation is exact, therefore the solution is integral of x minus y upon x square plus y square dx, here we treat y as constant, plus integral of y dy, and take only those terms in y n which do not contain x, equal to c. If we integrate this, we get that the integration of x is x square upon 2, and integration of y upon x square plus y square is 1 upon y, tangent inverse x upon y, because here y is constant, and integration of y is y square upon 2. So we get x square minus 2 tangent inverse x upon y plus y square equal to 2c, and we can write in place of 2c we can write k. Now the equation is reducible to exact form. A differential equation which is not exact can sometimes be made exact by multiplying some suitable functions of x and y. Such a function is called integrating factor of the equation. Here one thing come to my mind, this is a quote of famous mathematician, an idea which can be used once is a trick, if it can be used more than once it becomes a method. So there are several methods to find the equations which are reducible to exact form. The first method is integrating factor found by inspection. Sometimes integrating factors are found by inspection. On working in exact differential equation, one should try to remember the following exact differential equation as these
would help in finding the integrating factor by inspection. So these are some of the integrating factors which one should remember. This will help in solving the differential equations. So I am giving one more example. To solve 1 plus xy into y plus dx plus 1 minus xy into x dy equal to 0. The given equation can be written as by rearranging the term y dx plus x dy plus xy square dx minus x square y dy equal to 0. Or we can write it as dyx plus xy square dx minus x square y dy equal to 0. If we divide this equation by x square upon y square, x square y square, we get dyx upon x square plus x square y square plus 1 upon x dx minus 1 upon y dy equal to 0. If we substitute xy equal to v, this equation becomes 1 upon v square dv plus 1 upon x dx minus 1 upon y dy equal to 0. Now integrating each term, we get integration of 1 upon v square is minus 1 upon v, integration of 1 upon x is log x, integration of 1 upon y is log y, and where c is a constant. And we know that log x minus y is equal to log x upon y. On simplification, we get log x upon y equal to c plus 1 upon xy is the required solution. One more example is y dx minus x dy plus 1 upon x square dx plus x square sin y dy equal to 0. If we divide each term by x square, the given equation become y dx minus x dy upon x square plus 1 upon x square plus 1 dx plus sin y dy equal to 0. By inspection, we can see that this is the, if we take minus common, so first term is the minus dy upon x plus 1 upon x square plus 1 dx plus sin y equal to 0. If we integrate each term, we get integration of minus dy upon x is minus 1 upon x. एक और एग्जांपल सॉल्व करते हैं हम एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन का. y dx minus x dy plus 1 upon x square dx plus x square sin y dy equal to 0. अगर हम इसके हर टर्म को x square से डिवाइड करें तो हमारे पास आएगा y dx minus x dy upon x square plus 1 upon x square plus 1 dx plus sin y dy equal to 0. अगर हम माइनस कॉमन ले लें तो ये हो जाएगा एक्स डी वाई माइनस वाई डी एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन डी एक्स प्लस साइन वाई डी वाई. बाय इंस्पेक्शन वी सी दैट माइनस डी वाई अपॉन एक्स प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन डी एक्स प्लस साइन वाई डी वाई इक्वल टू जीरो. अगर हम इसके हर टर्म को इंटीग्रेट करें तो माइनस डी वाई अपॉन एक्स से आ जाएगा माइनस वन अपॉन एक्स, वन अपॉन एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन होगा माइनस वन अपॉन एक्स, 1 का इंटीग्रेशन होगा x, sin y का इंटीग्रेशन होगा माइनस cos y इक्वल टू कांस्टेंट की जगह हमने लिख दिया है माइनस c. कांस्टेंट की जगह हम कुछ भी ले सकते हैं, प्लस c भी लिख सकते हैं और माइनस c भी लिख सकते हैं, तो यहाँ पर हमने ले लिया है माइनस c. अगर हम पूरी इक्वेशन को माइनस से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास आ जाएगा y अपॉन x प्लस 1 अपॉन x माइनस x प्लस cos y इक्वल टू c. एक और मेथड है हमारे पास एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने का. अगर इक्वेशन एग्जैक्ट ना हो, हम उसको एग्जैक्ट बनाने के लिए, अगर इक्वेशन हमारे पास है एफ एक्स वाई वाई डी एक्स प्लस एफ एक्स वाई एक्स डी एक्स डी वाई इक्वल टू जीरो और एम एक्स माइनस एन वाई जीरो नहीं है, तो वन अपॉन एम एक्स माइनस एन वाई हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा. यानी कि हम पूरी इक्वेशन को अगर वन अपॉन एम एक्स माइनस एन वाई से मल्टीप्लाई करें तो जो दी हुई इक्वेशन है वो हमारी एग्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन बन जाएगी. यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि अगर एम एक्स माइनस एन वाई जीरो होगा तो हमारे पास एम एक्स आ जाएगा एन वाई के बराबर और हम लिख सकते हैं कि एम अपॉन एन वाई इक्वल टू एन अपॉन एक्स. यानी कि हमारी जो दी हुई इक्वेशन है वो बन जाएगी एम डी एक्स प्लस एन डी वाई इक्वल टू जीरो, यानी कि वाई डी एक्स प्लस एक्स डी वाई इक्वल टू जीरो और जिसका सॉल्यूशन होगा एक्स वाई इक्वल टू सी. एक और एग्जांपल हम लेते हैं एक्स क्यूब वाई क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वन वाई डी एक्स प्लस एक्स क्यूब वाई क्यूब माइनस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वन एक्स डी वाई इक्वल टू जीरो.
यहाँ पर m हमारा है एक्स क्यूब वाई क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वन इंटू वाई, एन है एक्स क्यूब वाई क्यूब माइनस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वन इंटू एक्स। तो अगर m को हम x से मल्टीप्लाई करें और n को y से मल्टीप्लाई करें तो एम एक्स माइनस एन वाई हो जाएगा एक्स क्यूब वाई क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर प्लस एक्स वाई प्लस वन इंटू वाई इंटू एक्स माइनस एक्स क्यूब वाई क्यूब माइनस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वन इंटू एक्स वाई। इसको अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे एक्स क्यूब माइनस वाई क्यूब एक्स क्यूब वाई क्यूब दोनों कैंसिल हो जाएंगे और उधर से वन कैंसिल हो जाएगा, बाकी हमारे पास बच जाएगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर दोनों टर्म्स में और एक्स वाई, इनको ऐड करने पर आ जाएगा टू इंटू एक्स क्यूब वाई क्यूब प्लस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर। एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इसमें कॉमन है तो ये आ गया टू एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इंटू एक्स वाई प्लस वन। तो हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा वन अपॉन टू एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इंटू एक्स वाई प्लस वन। तो दी हुई इक्वेशन को हम इससे इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारी इक्वेशन बन जाएगी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इंटू एक्स वाई प्लस वन प्लस एक्स वाई प्लस वन बाई डी एक्स अपॉन टू एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इंटू एक्स वाई प्लस वन प्लस एक्स वाई प्लस वन एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस एक्स वाई प्लस वन माइनस एक्स वाई इंटू एक्स डी वाई अपॉन टू एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इंटू एक्स वाई प्लस वन इक्वल टू जीरो। इसको अगर हम सिंप्लीफाई करें तो एक्स वाई प्लस वन इसमें कॉमन है वो नीचे वाली टर्म से कैंसिल हो जाएगा, सेकेंड टर्म में भी हमारे पास एक्स वाई प्लस वन हमारा कॉमन आ रहा है वो नीचे वाली टर्म से कैंसिल हो जाएगा। तो हमारे पास जो रिजल्टिंग इक्वेशन आ जाएगी वो बन जाएगी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इंटू वाई डी एक्स प्लस एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस टू एक्स वाई प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर इंटू एक्स डी वाई इक्वल टू जीरो। इसको अगर हम टर्म्स को रीअरेंज करें तो हमारे पास आ जाएगा वाई डी एक्स प्लस एक्स डी वाई प्लस वाई डी एक्स प्लस एक्स डी वाई अपॉन एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर माइनस टू एक्स स्क्वायर वाई अपॉन एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर डी वाई। तो बाई इंस्पेक्शन मेथड हम देखेंगे कि जो हमारी पहली टर्म है वो है डी एक्स वाई, सेकेंड टर्म है डी एक्स वाई अपॉन एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर बाद यहाँ पर कैंसिल होने पर आ जाएगा माइनस टू अपॉन वाई डी वाई इक्वल टू जीरो। अगर हम हर टर्म को इंटीग्रेट करें तो पहली टर्म को इंटीग्रेट करने से डी एक्स वाई को इंटीग्रेट करने पर आ जाएगा एक्स वाई, डी एक्स वाई अपॉन एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर को इंटीग्रेट करने पर आ जाएगा माइनस वन अपॉन एक्स वाई और माइनस टू लॉग वाई इक्वल टू सी। तीसरा मेथड है हम इक्वेशन को किस तरह से एग्जैक्ट बना सकते हैं अगर हमारे पास एम एक्स प्लस एन वाई जीरो ना हो। अगर हमारा एम एक्स प्लस एन वाई जीरो नहीं है और दी हुई इक्वेशन होमोजीनियस है तो हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा वन अपॉन एम एक्स प्लस एन वाई। इसका भी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, हम सॉल्व करते हैं एक्स स्क्वायर वाई डी एक्स माइनस एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब डी वाई इक्वल टू जीरो को। यहाँ पर m है एक्स स्क्वायर वाई, एन है एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब, तो अगर हम एम एक्स प्लस एन वाई निकालेंगे तो हमारा आ जाएगा एक्स क्यूब वाई माइनस एक्स क्यूब वाई माइनस वाई फोर, जो सॉल्व करने पर आ जाएगा माइनस वाई फोर। हम देखते हैं कि ये जीरो नहीं है इसका मतलब, और इसके अलावा हमारी जो दी हुई इक्वेशन है वो होमोजेनियस इक्वेशन है क्योंकि डी एक्स का कोएफिशिएंट है एक्स क्यूब एक्स स्क्वायर वाई जिसका ऑर्डर टू प्लस वन थ्री है और डी वाई का कोएफिशिएंट है एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब, एक्स क्यूब की भी पावर थ्री है और वाई क्यूब की पावर थ्री है, इसका मतलब हर टर्म की पावर तीन है। तो दी हुई इक्वेशन हमारी होमोजेनियस इक्वेशन है इसलिए इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा वन अपॉन एम एक्स प्लस एन वाई और जो जो कि है माइनस वन अपॉन वाई फोर। अगर हम पूरी इक्वेशन को दी हुई इक्वेशन को इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास जो इक्वेशन आएगी वो हो जाएगी माइनस एक्स स्क्वायर वाई अपॉन माइनस वाई फोर माइनस एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब अपॉन माइनस वाई फोर, और इसको अगर हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस एक्स स्क्वायर अपॉन वाई क्यूब डी एक्स प्लस एक्स क्यूब प्लस वाई क्यूब अपॉन वाई फोर डी वाई इक्वल टू जीरो, या डी वाई अपॉन वाई इक्वल टू एक्स स्क्वायर अपॉन वाई क्यूब डी एक्स माइनस एक्स क्यूब अपॉन वाई फोर डी वाई, या हम लिख सकते हैं डी वाई अपॉन वाई इक्वल टू वन अपॉन थ्री डी एक्स क्यूब अपॉन वाई क्यूब। ये हमारे पास इंस्पेक्शन मेथड से आया कि डी एक्स क्यूब अपॉन वाई क्यूब इज इक्वल टू एक्स स्क्वायर अपॉन वाई क्यूब डी एक्स माइनस एक्स क्यूब अपॉन वाई फोर
dy, और 3 से हमने इसको डिवाइड कर दिया क्योंकि उसमें अगर हम डिफरेंशिएट करके देखेंगे तो 3 हमारा कॉमन आ जाएगा. सो इंटीग्रेटिंग ईच टर्म वी गेट 1 अपॉन y का इंटीग्रेशन log y हो गया, और 1 अपॉन 3 डी एक्स क्यूब अपॉन वाई क्यूब का इंटीग्रेशन हो गया 1 अपॉन 3 एक्स क्यूब अपॉन वाई क्यूब, और कॉन्स्टेंट की जगह हमने ले लिया log c. कॉन्स्टेंट हम कुछ भी ले सकते हैं, तो इस क्वेश्चन में क्योंकि उधर log y आ रहा था तो यहाँ पर हमने कॉन्स्टेंट ले लिया है log c. log c को अगर हम लेफ्ट हैंड साइड में शिफ्ट करेंगे तो ये आ जाएगा log y माइनस log c इक्वल टू 1 अपॉन 3 एक्स क्यूब अपॉन वाई क्यूब, या log y अपॉन c इज इक्वल टू 1 अपॉन 3 एक्स क्यूब अपॉन वाई क्यूब, और इसका मतलब y अपॉन c हमारा होगा e की पावर 1 अपॉन 3 एक्स क्यूब अपॉन वाई क्यूब, और y इज इक्वल टू c उधर ले गए c e रिस पर x क्यूब प्लस अपॉन 3 y क्यूब. एक और हमारा मेथड है इक्वेशन को एग्जैक्ट बनाने के लिए कि यदि 1 अपॉन m डेल m अपॉन डेल y माइनस डेल n अपॉन डेल x सिर्फ x का फंक्शन है तो हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा e की पावर f x dx. इसके लिए भी एक और एग्जांपल हम ले लेते हैं कि अगर हमारे पास दी हुई इक्वेशन है y प्लस 1 अपॉन 3 y क्यूब प्लस 1 अपॉन 2 x स्क्वायर dx प्लस 1 अपॉन 4 x इंटू x प्लस एक्स वाई स्क्वायर डी वाई इक्वल टू 0. यहाँ पर हमारा m है y प्लस 1 अपॉन 3 y क्यूब प्लस 1 अपॉन 2 x स्क्वायर, n है 1 अपॉन 4 x प्लस एक्स वाई स्क्वायर, डेल m अपॉन डेल y होगा y का डेरिवेटिव 1 हो गया, 1 अपॉन 3 y क्यूब का डेरिवेटिव 3 y स्क्वायर होगा, 3 हमारा कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास आ गया y स्क्वायर. एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू वाई 0 हो जाएगा तो हमारा डेल एम अपॉन डेल वाई आ गया 1 प्लस वाई स्क्वायर. इसी तरह से एन हमारा है 1 अपॉन 4 एक्स इंटू एक्स प्लस एक्स वाई स्क्वायर, तो डेल एन अपॉन डेल एक्स हो जाएगा 1 अपॉन 4 एक्स का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स 1 हो गया, एक्स वाई स्क्वायर इसका डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स लेंगे तो सिर्फ वाई स्क्वायर आ गया, एक्स का डेरिवेटिव 1 और वाई स्क्वायर हमारा यहाँ पर कॉन्स्टेंट है तो 1 अपॉन n इंटू डेल m अपॉन डेल y माइनस डेल n अपॉन डेल x हो जाएगा 4 अपॉन x इंटू 1 प्लस y स्क्वायर इंटू 1 प्लस y स्क्वायर माइनस 1 अपॉन 4 1 प्लस y स्क्वायर. 1 प्लस y स्क्वायर यहाँ पर कॉमन है तो 1 माइनस 1 अपॉन 4 हो गया 3 अपॉन 4, और 4 से 4 कैंसिल हो जाएगा, 1 प्लस y स्क्वायर भी हमारा कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास बच जाएगा 3 अपॉन x. 3 अपॉन x सिर्फ x का फंक्शन है, इसमें x के अलावा कोई और टर्म नहीं है, तो इसका हमारा मतलब हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर हो गया e की पावर एफ एक्स डी एक्स, यानी कि e की पावर 3 अपॉन x. 3 अपॉन x का इंटीग्रेशन हो गया 3 log x, और हमको पता है कि n log m होता है log m की पावर n, इसका मतलब e की पावर log x क्यूब, e की पावर log x क्यूब होता है हमारा x क्यूब. अगर हम दी हुई इक्वेशन को इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करते हैं x क्यूब से तो हमारे पास आ जाएगा x क्यूब y प्लस 1 अपॉन 3 एक्स क्यूब वाई क्यूब प्लस 1 अपॉन 2 एक्स 5 डी एक्स प्लस 1 अपॉन 4 एक्स 4 प्लस एक्स 4 वाई स्क्वायर डी वाई इक्वल टू 0, जो कि एक्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन है. हम चेक कर सकते हैं कि अगर हम इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो डेल एम अपॉन डेल वाई हमारा डेल एन अपॉन डेल एक्स के बराबर आ जाएगा. और एक्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन को सॉल्व करने का तरीका होता है कि हम एम को डिफरेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, जिसमें कि y हम कांस्टेंट मानते हैं, और n को डिफरेंशिएट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू y, जहां पर n की सिर्फ वो टर्म्स लेते हैं जिसमें कि x ना हो, तो हमारे पास आ जाएगा x4, उसको इंटीग्रेट करने के बाद x4 y अपॉन 4 प्लस x4 y क्यूब अपॉन 12 प्लस x6 अपॉन 12 इक्वल टू c, क्योंकि m हमारा है x क्यूब y प्लस 1 अपॉन 3 x क्यूब y क्यूब प्लस 1 अपॉन 2 x5, और हमारे पास n की टर्म जिसमें कि x ना हो ऐसी कोई भी टर्म नहीं है, तो इसका मतलब हमारा n हमारा 0 ही आ जाएगा. तो इस इक्वेशन को अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो ये हो जाएगा 3x4y प्लस x4 y क्यूब प्लस x क्यूब x6 इक्वल टू 12c, और 12c को हम लिख सकते हैं कांस्टेंट क्योंकि 12 भी कांस्टेंट है और c भी कांस्टेंट है. इसके अलावा एक और मेथड है इसको सॉल्व करने का कि अगर हमारे पास डेल एम 1 अपॉन एम डेल एम अपॉन डेल एक्स माइनस डेल एन अपॉन डेल वाई सिर्फ वाई का फंक्शन है तो हमारा इंटीग्रेटिंग फैक्टर होगा ई की पावर एफ वाई डी वाई.
इसको इस मेथड के लिए भी हम एक और एग्जांपल सॉल्व कर लेते हैं कि अगर एक्स वाई क्यूब प्लस वाई इंटू डी एक्स प्लस टू एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर प्लस एक्स प्लस वाई फोर डी वाई इक्वल टू जीरो, यहाँ पर हमारा एम है एक्स वाई क्यूब प्लस वाई, एम की वैल्यू है टू इंटू एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर प्लस एक्स प्लस वाई फोर। अगर हम वाई को विद रिस्पेक्ट टू वाई डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक्स वाई क्यूब का डेरिवेटिव हो जाएगा थ्री एक्स वाई स्क्वायर, वाई का डेरिवेटिव होगा वन, एन का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू एक्स होगा टू इंटू एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर है तो एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का हो गया टू एक्स वाई स्क्वायर, एक्स का डेरिवेटिव वन हो गया, वाई की पावर फोर का डेरिवेटिव अगर एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो जीरो हो जाएगा। तो वन अपॉन एम डेल एन अपॉन डेल एक्स माइनस डेल एम अपॉन डेल वाई इज इक्वल टू वन अपॉन एक्स वाई क्यू प्लस वाई इंटू फोर एक्स वाई स्क्वायर प्लस टू माइनस थ्री एक्स वाई स्क्वायर माइनस वन। और जिसको अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन अपॉन वाई, हमारा कॉमन है तो अंदर बच जाएगा एक्स वाई स्क्वायर प्लस वन और ऊपर बच जाएगा फोर एक्स वाई स्क्वायर माइनस थ्री एक्स वाई स्क्वायर हो गया एक्स वाई स्क्वायर, टू माइनस वन हो गया वन और एक्स वाई स्क्वायर प्लस वन हमारा कैंसिल हो जाएगा तो हमारे पास बच जाएगा सिर्फ वन अपॉन वाई जो कि सिर्फ वाई का फंक्शन है। तो हमारे पास इंटीग्रेटिंग फैक्टर आएगा e की पावर एफ वाई डी वाई, एफ वाई की वैल्यू वन अपॉन वाई है तो ये आ जाएगा e की पावर इंटीग्रेशन ऑफ वन अपॉन वाई डी वाई और वन अपॉन वाई का इंटीग्रेशन होता है लॉग वाई और e की पावर लॉग वाई हमारा हो जाएगा वाई। अगर हम पूरी इक्वेशन को इंटीग्रेटिंग फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा एक्स वाई फोर प्लस वाई स्क्वायर डी एक्स प्लस टू एक्स स्क्वायर वाई क्यू प्लस एक्स वाई माइनस प्लस वाई फोर वाई फाइव प्लस इंटू डी वाई इक्वल टू जीरो, जो कि एक्जैक्ट डिफरेंशियल इक्वेशन है और इसका सोल्यूशन होगा इंटीग्रेशन ऑफ एम डी एक्स जहाँ पर वाई हमारा कॉन्स्टेंट है, इंटीग्रेशन ऑफ एन डी वाई जहाँ पर एन की वो वाली टर्म्स लेनी है जिसमें कि एक्स ना हो इक्वल टू सी। तो एम की टर्म्स हमारी आ गई एक्स वाई फोर प्लस वाई स्क्वायर डी एक्स, इसको हमको इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स, वाई को कांस्टेंट मानना है और एन की टर्म हमारी आ गई पहली जो टर्म है एक्स स्क्वायर वाई वाई क्यूब है उसमें एक्स है उसको नहीं लेना है, एक्स वाई आएगा उसको भी नहीं लेना है क्योंकि उसमें एक्स है, हमारे पास जो बचेगी टर्म वो बचेगी वाई फाइव और वाई फाइव आगे टू है से मल्टीप्लाइड है तो ये आ जाएगा टू वाई की पावर फाइव। अगर हम इसको इंटीग्रेट करेंगे तो हमारा पहली टर्म में आ जाएगा क्योंकि हम विद रिस्पेक्ट टू एक्स इंटीग्रेट कर रहे हैं, वाई हमारा कांस्टेंट है तो एक्स का इंटीग्रेशन होगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू वाई फोर और आगे हमारे पास सिर्फ वाई स्क्वायर है तो वाई स्क्वायर का विद रिस्पेक्ट टू एक्स करेंगे तो ये एक्स वाई स्क्वायर हो गया और टू टू वाई की पावर फाइव है डी वाई तो ये हो जाएगा वन अपॉन थ्री वाई की पावर सिक्स इक्वल टू सी। थैंक यू फॉर योर काइंड अटेंशन। अगर आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं या किसी तरह का वो सुझाव देना चाहते हैं तो आप मेरे ईमेल एड्रेस पर मुझसे संपर्क कर सकते हैं anitatmr@yahoo.com।